हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे अगर हम छींक रोकें तो क्या होगा। दोस्तों, छींक आना स्वस्थ जीवन के लिए काफ़ी ज़रूरी है। दरअसल जब कोई भारी तत्व हमारे शरीर में प्रवेश कर रहा होता है तो हमें छींक आती है। लेकिन क्या होगा जब हम इस छींक को रोक दें। दरअसल दोस्तों, छींक को रोकना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि छींक की रफ्तार लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। अगर आप इतनी रफ्तार से आती छींक को रोक देते हैं तो आपको काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। जैसे आपके कान के पर्दे फट सकते हैं, आपकी आंखों से खून आ सकता है, आपके दिमाग की नसें भी फट सकती हैं, आपके गले में भी छेद हो सकता है। तो कृपया ऐसा करने की कोशिश ना करें, छींक को ना रोकें। अब आप हमें कमेंट करके बताएं आपको ये फैक्ट कैसा लगा, और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।